Recording. So, universal set is usually represented by the rectangle. Okay. So this is universal set. So let me underline. Venn was a name of a mathematician, John Venn, who invented this method, and to represent these sets in the form of rectangles and circles. So these diagrams consist of rectangle and closed curves, usually circles, and the universal set is represented usually by a rectangle. Fine. And it subsets by the circles. So subsets are represented by circles and universal set are represented by rectangles. Now let's move further. So this is first illustration number one in figure 1.2. Let's see figure 1.2 here. So it says U is having these elements 1, 2, 3 till 10 is the universal set of which A is a subset. So 2, 4, 6, 8, 10. This is a subset, this A, and U is the universal set. So U contains all the numbers from 1 to 10, whereas A contains only the even numbers. Is this clear till this here point, Harshita? Yes, sir. So A is the subset of U. A is subset of U. Or you can say U is a superset of A. Isn't it? Now, let's see illustration number 2. Illustration 2 says universal set again has 10 elements, 1 to 10. And A has element the even numbers, 2, 4, 6, 8, 10. And B has only two elements, 4 and 6. But out of which 4 and 6, this 4 and 6 is also contained in A. 4 and 6 is also contained in A. So all the elements of B are contained in A. So that means the circle B is inside the circle of A. Can you see 4 and 6 are lying inside A as well as inside B? So inner circle is B and the outer circle is A. Is this clear? Yes, sir. So can we say that B is a subset of A? And A is a subset of universal set. Can we say so? Yes, sir. Also, can we also say that B is a subset of universal set? Because the element 4 and 6 are elements of universal set, isn't it? Yes, sir. So let's move further. Operation on sets. So we'll study operation on set. The first operation is union of sets. So what do you mean by union? Union is denoted by the symbol. Union symbolically we write as A union B, and usually read as A union B. Sometimes you also read it as A or B, isn't it? So which means that we have to include all the elements of set A as well as the element of set B. So this will be clear with this example. So let us read what is union of set. So I'll read this, and or can you please read this for me? Yes, sir. Let A and B be any two sets. The union of A and B is the set which consists of all the elements of A and all the elements of B. The common element being taken only once. The symbol is used to denote the union. Symbolically, yes. Symbolically, we write A is the union of B and usually read A union B. Or we can read it as A or B. So let us see this example 12. It says A is having 2, 4, 6, 8, these four elements. B is having 6, 8, 10 and 12. So what is A union B? So this will include all the elements. Which elements are common here? Which elements six are common? 6 and 8. 6 and but 8 But sir, entire is not common, no? Any two elements are common, so it's a union. It's union. So we are including all the elements which are in A as well as in B. But we are going to write the 6 and 8 which are common only once. Okay. These are to be written only once. Is this clear? Yes, sir. And now let me tell you with the help of this Venn diagram. So this may be a universal set. This may be a set A. This is another set B. So let's write this is A, this is B, and we know the common part is 6 and 8. So 6 and 8 we'll write within the common part of the circle, 6 and 8. And now let us write all the elements of A.
2 and 4 also to be written in A. So 2 and 4 I'll write here, isn't it? Then 10 and 12 I'll write down here. This is 10 and this is 12. And suppose the universal set contains all the elements from 1 to 10. Fine. So where will all the other elements come? This is suppose universal set. So all the other elements will come outside the rectangle. Inside the rectangle and outside these two circles. So since one is not inside these circles, so one will write outside. So one, and then two is there when three is not there. So three will write outside. Then four, five. Five is not written. Then six is there already. Then seven, all odd numbers seem to be, we have to write down outside the circles, that is inside the rectangle. 9 and 10 and then 11 also. So we will have to extend the universal set. Let's say the universal set contains elements till 12. So let's include 11 and 12 as well. So we'll have to include 11 here. So this is how you represent in the form of Venn diagram. Venn diagram, aise likhenge. Koi dikkat to nahi yahan tak? No, sir. Okay. So this was about example number 12. So we have written the union. So what is A union B? So A union B means, I'll show you the shaded portion. I'll shade both A as well as B, including the common part of A and B. So this is black shaded portion is called A union B. And let us write all the elements inside it. So then we'll write 2, 4, 6, 8, 10, and 12. So we read it also as A or B. So that means all the elements of A as well as B and the common elements being taken only once. Fine? Is it okay? Yes. Now let's move to example number 13. So it says A is A-E-I-O-U, B is A-I-U. So show that A union B is equal to A. So let's see how A union B is equal to A. So let us try to represent in the form of a diagram. Suppose this is our A and this is B. And see, all the elements of B, they are also in A. So we'll write B inside the A. So this in B, we'll write A, I, and U. And outside B and inside A, we will write which elements? Which elements should I write here? Outside B and inside A. E and O. O. E and O. So therefore we see that B is a subset of A. Subset of A. Yes, B is a subset of A. And tell me then, what is A union B? A union B means all the elements of A as well as the elements of B. So we'll write A-E-I-O-U. But this is same as the set A, isn't it? A is also A-E-I-O-U. So therefore we can say A union B is equal to A. Is this clear? Yes, sir. You want to ask anything? Sir, as B is the subset of A, so whatever is coming inside B is equal to A. Is not equal to, you can say. Means there are more elements in A than there are in B. Yeah, there are more elements in A. So we cannot say they are equal. But yes, all the elements of B are inside A. So therefore, B is subset of A. And also we can say when there is sign, when you are asking equality, then A union B and A both are equal. A union B and A, they are equal. Clear? So shall we move to the next example now? 14th one? Yes, sir. Okay. Let's read the example. Let X is equal to Ram, Gita, and Akbar. So this is a set X in which there are three names, Ram, Gita, and Akbar. Be the set of students of class 11th who are in school hockey team. And Y is equal to Gita, David, and Ashok. Be the set of students from class 11th who are in school football team.
isn't it? Find X union Y and interpret the set. So let's find X union Y. Let us try to represent them in the form of a Venn diagram. So I'll draw two circles. So one circle will be called as set X. The other will be called as a Y, isn't it? And now I'll just write the initial letters. So which name is common among the two, X and Y? Can you tell me? Geeta. Geeta is common. Let us circle Geeta in both the sets. So I'll write G for Geeta, which is common, and we'll write with common between X and Y. Then for Ram, I'll write R here. And for Akbar, I'll write A in the set X. And can you see I'm also writing down on the right hand side in the rectangle, isn't it? So what can you say? Tell me about the set Y. How going to fill this Y? A. B for David. And AS. A for Ashok, isn't it? So this way we have represented this in the form of a Venn diagram. This is called VENN. Venn diagram. Yes, sir. So here in the question, it's written find X union Y and interpret the set. So that means that we have to just make the Venn diagram. Yes, no. Okay. We'll interpret as well. So let us write down X union Y. So in X union Y, we'll write all the names. The first name is Ram. Then the other name was Akbar. Akbar also is there. A for Akbar. Then Geeta is common among both the sets. So should I write Geeta twice or only once? Once. And then David. And the other name was, what was the last name? Let's see. Ashok, isn't it? So let's write Ashok. So all these elements form a union or X or Y. We can write it as X or Y. Isn't it? And how do you interpret? These are all those players, the players of hockey and football. Isn't it? Hockey or football. Hockey union football. So this is how you interpret of class 11. Students playing hockey or football in class 11th. Is this clear? So let us see what is written in the answer, how they have interpreted. So we see the union part is shown as we have shown here. And let's see what else is written. This is a set of students of class 11th who are in the hockey team or the football team or both, isn't it? Either in hockey team or in football team, or they are in both the teams, isn't it? So thus we can define the union of two set as follows. So let's see what is the definition of union of set. So the union of two sets A and B, can you please read this for me? The union of two sets A and B is the set C, which consists of all those elements which are either in A or in B, including those which are in both. In symbols, we write A union B is equals to set of all X such that X belongs to A or X belongs to B. Then the union of two sets can be represented by the Venn diagram as shown in figure 1.4. You can see the blue shaded part is A union B. Fine. The shaded portion in 1.4 represents A union B. Now, these are a few properties of the union. So let's write. Yes, tell me. So here it is written A union B is equals to set of all X such that X belongs to A or X belongs to B. Yes. So, sir, the X is the common element. No. X can be an element of here also in A. X can be an element in the common part. X can also be an element which is in B, isn't it? X stands for all the elements of set A as well as set B. Fine? Okay, sir. So here X stands for all the names which are written in this A, X union Y. Like Ram, Akbar, Geeta, David, Ashok, all these are in the union.
So the small x is, then how will you write this, the previous example, how will you write in the set builder form? X union y is equal to set of all x such that x is a hockey or football player of class 11th, isn't it? Is a hockey, yes sir, or football player of class 11th. So this is how we have written the set builder form. Now let's discuss the properties. So the first one is commutative properties of union. Do you know that 2 plus 3 is equal to 3 plus 2, isn't it? Similarly, this is A union B will be equal to B union A. The answer will be the same. So this is called commutative law. In the lower classes, we have studied what is a commutative law for natural numbers, isn't it? Yes, sir. Yes, commutative law for natural number, whole number, integers, rational numbers. So we add two rational numbers P and Q. Then P plus Q is equal to Q plus P. So same way, A union B is equal to B union A. So this is called commutative law. Second is associative law. If there are three sets, suppose A, B and C, and I want to take union. So first of all, we have to take union of first any two sets. So suppose if I first of all take union of A and B, isn't it? So whatever is the result of A and B, that has to be taken union with C. Or otherwise, aise bhi kar sakte hain ki A ko to baad mein union lenge, pehle B aur C ka union le lete hain. B aur C ka union lene ke baad, jo result aayega, uska union A ke saath le lo. So this is called associative law. If you do either way, the answer will be same. This is called associative law. Any doubt till this point? Sir, aise bhi to ho sakta hai na, like A union B, or like matlab jo andar ke jo elements hain, for example, ye Ram in logo ka Gita ka jo hua, so we can do like this, no? X union Y bracket union A. बिल्कुल, अभी हम और आएंगे, डिटेल पढ़ेंगे इसमें, कुछ एग्जांपल से और क्लियर हो जाएगा ये. नाउ लेट्स रीड द थर्ड वन. अगर हम किसी सेट का यूनियन एम्प्टी सेट के साथ लें तो क्या मिलेगा? ए यूनियन फाइव क्या होगा? What is A union phi? मानो मैंने एक सेट ले लिया A 1 2 3, और एक सेट ले लिया मैंने एम्प्टी सेट, एक B सेट ले लिया और वो उसमें कुछ भी नहीं है, खाली है, इसको phi भी बोल सकते हैं हम. तो बताओ कि what is A union B? बोलो कौन कौन से एलिमेंट आएंगे उसमें? हाँ, 1 2 3 तो A आएगा. तो इसलिए हम क्या कहेंगे कि A union phi is equal to how much? A union phi is equal to A, isn't it? So इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं law of identity element, fine? तो यहाँ पे जैसे अपन natural numbers में पूछूं मैं कि भाई बताओ 2 में मैं क्या ऐड करूं कि वापस से 2 आ जाए, बताओ. 0 जीरो, तो जीरो इज कॉल्ड एडिटिव आइडेंटिटी. क्या बोलते हैं इसको? जीरो को एडिटिव आइडेंटिटी. ठीक है, एक और क्वेश्चन पूछूंगा मैं आपसे, बताओ टू में मैं क्या मल्टीप्लाई करूं कि वापस से 2 आ जाए? 1 1. तो इस 1 को क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी. समझ में आ गया क्या? यस सर. ठीक है, तो इसी तरह से आपको मुझे बताना है कि ए के साथ किसका यूनियन करें कि वापस से ए आ जाए. तो आप बोलोगे सर इसके अंदर फाइव के साथ यूनियन करें,
तो अब इस फाई का नाम क्या है? इस फाई को हम बोलते हैं, देखो यहाँ पे लिखा भी है इसका फाई का नाम, फाई इज द आइडेंटिटी ऑफ यू, आइडेंटिटी ऑफ यूनियन। जैसे यहाँ पे एडिटिव आइडेंटिटी है, यहाँ पे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है, तो ये आइडेंटिटी ऑफ यूनियन है, आइडेंटिटी ऑफ यूनियन। यूनियन में यू नहीं लिखना, खाली इसको ना ऊपर ले जाना है, नीचे नहीं लाना है इसको, ठीक है ना? तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, यूनियन, आइडेंटिटी ऑफ यूनियन। इज दिस क्लियर? यस सर। चलिए अब फोर्थ प्रॉपर्टी। अब ए का यूनियन अगर ए के साथ ले लेंगे तो क्या आएगा वापस से? फोर्थ प्रॉपर्टी देखो, ए और ए का यूनियन ए के साथ तो वही रहेगा, वही आएगा, ए ही आएगा। तो इसको बोलते हैं डेम्पोटेंट लॉ, इसमें आई साइलेंट है, ठीक है? तो इसको बोलते हैं डेम्पोटेंट लॉ। बट सर इसमें फिर वेन डायग्राम थोड़ा ना बन सकता है। नहीं तो कोई वो वेन डायग्राम बनाते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है। ये लो मैंने बना दिया, ये ए है और मैं ए का यूनियन ए के साथ कर रहा हूँ, तो दूसरा ए तो दिखा ही नहीं सकते, बस एक ही ए दिखाएंगे। तो ए यूनियन ए क्या आएगा? वो वापस से ए आएगा। इसको क्या बोलते हैं? डेम्पोटेंट, आई इज साइलेंट, डेम्पोटेंट लॉ। ठीक है, कोई डाउट? नो सर। लास्ट है, यूनिवर्सल सेट का यूनियन ले लें अगर ए के साथ तो क्या आने वाला है? यूनिवर्सल सेट और ए का यूनियन लेंगे तो क्या तो होगा? सारे एलिमेंट्स आ जाएंगे सारे तो आएंगे यानी यूनिवर्सल सेट ही हो गया। यूनिवर्सल सेट ही हो गया। तो इसका मतलब इसको बोलते हैं लॉ ऑफ यूनियन। ठीक है, यूनिवर्सल सेट और यूनियन ए गिव्स यू यूनिवर्सल सेट। ठीक है, और इसको क्या बोलेंगे हम? लॉ ऑफ यू और लॉ ऑफ यूनियन, लॉ ऑफ यूनियन, यू कह दो ना। ठीक है, क्या कोई डाउट है यहाँ तक? नो सर। तो हमने ये अपने पढ़ लिए प्रॉपर्टीज ऑफ ऑपरेशन ऑन यूनियन। अब पढ़ रहे हैं हम इंटरसेक्शन ऑफ सेट। इंटरसेक्शन मतलब कॉमन। जैसे आप ये वेन डायग्राम नीचे देख रहे हो, वेन डायग्राम में जो कॉमन शेडेड पोर्शन कौन सा है? जो सेट ए में भी है और बी में भी है, दोनों में है, तो वो बीच वाला पोर्शन है कि नहीं? यस सर। हाँ, तो इसको नाम देंगे हम ए इंटरसेक्शन बी। इंटरसेक्शन मतलब कॉमन, और ए इंटरसेक्शन भी बोल सकते हैं, और एक नाम दे सकते हैं ए एंड बी। पहले हम यूनियन में क्या बोलते थे? ए यूनियन बी और ए बोलते और थे, बी। और यहाँ इंटरसेक्शन में हम एंड बोलेंगे, यानी जो ए में भी हो और बी में भी हो, दोनों में हो, वो उसको बोलते हैं हम ए इंटरसेक्शन बी। ठीक है ना? सर डिफरेंस क्या है यूनियन और इंटरसेक्शन में? आपको पता है, मैं अपन शेड अगर करते हैं ना ऊपर वाला, देखो ऊपर में कौन सा शेडेड पोर्शन है? सर्कल पूरा, ए का भी सर्कल शेडेड है, बी का भी शेडेड है, तो ए वाले एलिमेंट लिखेंगे, बी वाले लिखेंगे, और जो ए और बी में कॉमन है वो भी लिखेंगे, तो वो हो गया यूनियन। ठीक है, पर जब जब ये बात कर रहे हैं ए इंटरसेक्शन बी की, तो चलो मैं आपको ऊपर तो वाला सिर्फ एग्जांपल, कॉमन एलिमेंट्स की बात करते हैं। बिल्कुल कॉमन एलिमेंट्स आएंगे। तो जैसे ये एग्जांपल 12 अपन देखा ना, ऊपर दिख रहा है रेड में, मैंने राइट साइड में बनाया हुआ है, तो बताओ इनमें कॉमन क्या है? 6 और 3 सिक्स और हाँ थ्री है क्या? पता नहीं एट है शायद, है ना? सिक्स एट, पता नहीं वो दिख नहीं रहा। हाँ तो सिक्स और एट है ना, तो यही कॉमन एट है। है हाँ। तो फिर इसको हम क्या बोलेंगे? तो हम ए इंटरसेक्शन बी में 6 और 8 ही लिखेंगे सिर्फ। बिल्कुल ए, हाँ ये लिखेंगे, इसको हम ए एंड बी पढ़ सकते हैं, या फिर ए इंटरसेक्शन बी पढ़ सकते हैं हम इसको। ठीक है ना? हाँ, और इसको चलो अगर मैं अलग से शेड करना चाहूँ तो मैं ब्लू से शेड कर देता हूँ इसको, ब्लू पेन से। ये ब्लू पोर्शन से शेड किया तो ये ए इंटरसेक्शन बी। क्लियर है क्या? यस सर। चलिए अब हम करते हैं इंटरसेक्शन की बात करेंगे वापस से, देख लेंगे डेफिनेशन वगैरह क्या है इसकी। तो आप मेरे को पढ़ के बताओ क्या बोल रहा है इसमें? द इंटरसेक्शन ऑफ सेट ए एंड बी इज द सेट ऑफ ऑल एलिमेंट्स व्हिच आर कॉमन टू बोथ ए एंड बी। द सिंबल इंटरसेक्शन इज यूज्ड टू डिनोट द इंटरसेक्शन ऑफ टू सेट्स ए एंड बी इज द सेट ऑफ ऑल दोज एलिमेंट्स व्हिच बिलोंग टू बोथ ए एंड बी। सिंबॉलिकली वी राइट ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल्स टू सेट ऑफ ऑल एक्स सच दैट एक्स बिलोंग्स टू ए एंड एक्स बिलोंग्स टू बी। बिल्कुल सही है, बढ़िया। अब एग्जांपल 15 देख लेते हैं।
15th एग्जाम्पल में क्या लिखा हुआ है, एग्जाम्पल 12 ही कंसिडर किया जो अभी हम करके आए हैं, तो उसमें बोला कॉमन क्या है, ए इंटरसेक्शन बी। अभी हमने देखा कि ए इंटरसेक्शन बी में कॉमन क्या था, 6 और 8 कॉमन था ना, 6 और 8। हाँ तो वो हम करके आए। अभी देखो वेन डायग्राम से भी किया था हमने 12th एग्जाम्पल, तो ये कवर हो गया। इसके बाद 17th में देखो बताओ क्या कहता है, हैं नहीं 17 नहीं 16th में देखते हैं पहले। कंसिडर द सेट एक्स एंड वाई फॉर एग्जाम्पल ऑफ एग्जाम्पल 14, 14 एग्जाम्पल का एक्स और वाई लेंगे, वॉट इज एक्स इंटरसेक्शन वाई। तो बताओ एक्स और इंटरसेक्शन वाई में हम क्या कंसिडर कर रहे थे, वो प्लेयर्स कंसिडर कर रहे थे ना, कौन कौन से प्लेयर थे? यस सर। हाँ तो इनमें तो इसमें कॉमन प्लेयर, गीता हुई, हाँ एक्स इंटरसेक्शन वाई इज इक्वल्स टू गीता। गीता, वेरी गुड। तो देखो यहाँ पे आंसर में क्या तो लिखा हुआ सर इसमें हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, सेट ऑफ ऑल एक्स सच दैट एक्स है, इज गीता। हाँ तो एक्स इज गीता लिखो, या फिर एक्स इज अ प्लेयर विद हु प्लेज हॉकी एज वेल एज फुटबॉल, ऐसे भी बोल सकते हैं। नहीं हाँ नाम नहीं देना हो तो फिर हॉकी एंड फुटबॉल, अ कॉमन प्लेयर हु प्लेज हॉकी एज वेल एज फुटबॉल। तो ये हो गया हमारा 17th। अब बताओ 16th हो गया ना, अब 17th बताओ कैसे करें। सेट ए दिया हुआ है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, और बी में है 2 3 5 7, और हमें निकालना है ए इंटरसेक्शन बी। तो बताओ ए इंटरसेक्शन बी में कौन से टर्म आएंगे, ए इंटरसेक्शन बी में होगा 2 3 5 7। तो 2 3 5 7 हुआ, तो ए इंटरसेक्शन बी भी 2 3 5 7 है और बी भी 2 3 5 7 है, तो हम क्या कह सकते हैं कि ए इंटरसेक्शन बी ही बी है। हाँ तो चलो इसको वेन डायग्राम से बताने की कोशिश करते हैं। अपन ने एक सेट ले लिया ए, सॉरी सर, ये कोई एग्जाम्पल, प्रॉपर्टी में भी तो था ऐसा ऊपर। हाँ हाँ था ना, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, और हमने इसको एक सर्कल से दिखा दिया, ये हमने सेट ए दिखा दिया, ठीक है। और अब सेट बी में कौन से दिखा रहे हैं हम, एक तो 2 3 और 5 7 था क्या, एक बार चेक कर लेते हैं, 2 3 5 7, हाँ यस सर। ठीक है। तो ये मेरा सेट बी है, और ए को पूरा कंप्लीट दिखाएंगे, उसमें कौन कौन से रह गए एलिमेंट, 1 2 3 तो अंदर आ गया, 4 5 इधर अंदर आ गया, 6 7 अंदर आ गया, 8 9 और 10। अब मुझे बताओ दोनों में कॉमन पार्ट जो है ना वो शेड करके दिखाओ, तो कॉमन पार्ट कौन सा शेड करोगे, वो तो अंदर वाला है, तो कॉमन को ही तो हम क्या बोलते हैं, ए इंटरसेक्शन बी। तो ए इंटरसेक्शन बी क्या है, वो तो 2 3 5 7 है, पर हमारा बी क्या था, बी भी तो 2 3 5 7 था, तो इसका मतलब क्या हुआ कि दोनों बराबर हो गए, ए इंटरसेक्शन बी ही क्या हो गया, बी हो गया, ए और बी का कॉमन जो है वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ, क्या कहोगे, ए इज ए सबसेट ऑफ बी या बी इज ए सबसेट ऑफ ए, क्या बोलेंगे, बी इज ए सबसेट ऑफ ए बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे, बताओ। हाँ बताओ डेफिनेशन ऑफ इंटरसेक्शन, The intersection of two sets A and B is the set of all those elements which belong to both A and B. Symbolically, we write A intersection B is equals to set of all X such that X belongs to A and X belongs to B. हाँ और सिम अपने वेन डायग्राम से हम ऐसे दिखाएंगे जैसे हम यहाँ पे राइट साइड में दिखाया हुआ है ना, कॉमन पार्ट, Yes, sir. ए और बी का कॉमन पार्ट। तो इस सिंबल को हम इंटरसेक्शन पढ़ेंगे, और इंटरसेक्शन की जगह हम एंड भी पढ़ सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं डिसजॉइंट सेट्स। तो डिसजॉइंट सेट्स किसको बोलते हैं, जब दो सेट्स में कुछ भी कॉमन ना हो, जैसे ये वेन डायग्राम में दिखाया हुआ है राइट साइड में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो जब ए इंटरसेक्शन बी फाई हो तो हम क्या बोलेंगे, डिसजॉइंट सेट, लिखा है ना, ए इंटरसेक्शन बी क्या हो, एम्प्टी सेट हो। बताओ इन दो जो डायग्राम दिखाया है उसमें कॉमन क्या है, कुछ कॉमन है क्या, नो सर। नहीं है। ऐसे सेट ए में दिया हुआ है 2 4 6 8 और बी में दिया है 1 3 5 7, वो ऑड है ये इवन है, तो कुछ कॉमन होगा क्या इसके अंदर, कुछ कॉमन नहीं है, तो हम क्या कहेंगे, ए नो एंड सर, बी आर, हाँ दे आर डिसजॉइंट सेट्स, ठीक है, बिकॉज देर आर नो एलिमेंट विच आर कॉमन, नो एलिमेंट विच आर कॉमन।
to both set A and B. So disjoint set can be represented by the means of Venn diagram as shown in figure 1.6. ऐसे दिखा सकते हैं हम. अब आगे बढ़ते हैं. Some properties of intersection. तो पहली property क्या है भाई intersection की? कहता है A intersection B is equal to B intersection A. तो इसको क्या बोलेंगे? इसको commutative law बोलेंगे. ऐसे हमने union में भी commutative law पढ़ा था ना, उसमें क्या था commutative law? Yes sir. तो वहां पे बताओ क्या था? ये same ही है. सेम ऑलमोस्ट बस इंटरसेक्शन आ गया. वहां पे यूनियन था, यहाँ पे इंटरसेक्शन आ गया. ठीक है ना, एक बार दिखाऊं वहां पर. देखो ऊपर वाला, ये देखो यहाँ फर्स्ट लॉ कम्यूटेटिव लॉ, ए यूनियन बी था इज इक्वल टू बी यूनियन ए, और यहाँ पे है ए इंटरसेक्शन बी इज इक्वल टू बी इंटरसेक्शन ए. तो ये दोनों में दोनों ही कम्यूटेटिव लॉ है. तो ए का इंटरसेक्शन बी के साथ करो चाहे बी का इंटरसेक्शन ए के साथ करो, आंसर तो वही आने वाला है. ठीक है, इसी तरह से वहां पे हमने पढ़ा था एक एसोसिएटिव लॉ जिसमें सब जगह यूनियन यूनियन हो रहा था, मतलब तीन सेट है उनमें यूनियन करना है. और अब हम तीन सेट ले रहे हैं पर अभी इनमें इंटरसेक्शन कर रहे हैं. तो आप ऐसा कर सकते हो कि पहले ए और बी का इंटरसेक्शन ले लो, तो ए और बी का जो इंटरसेक्शन आए उसका इंटरसेक्शन फिर सी के साथ ले लो, तो भी जो भी आंसर आएगा ऐसा कर सकते हैं. यह दूसरा तरीका है कि पहले बी और सी का इंटरसेक्शन ले लो और B और C में जो कॉमन है उसका इंटरसेक्शन A के साथ ले लो, तो आंसर सेम आएगा. इसको बोलेंगे हम एसोसिएटिव लॉ. ठीक है, कोई डाउट यहाँ तक सेकंड पॉइंट में? नो सर. चलिए अब मुझे बताओ एम्प्टी सेट और A में कुछ कॉमन है क्या? एम्प्टी सेट में और A में कोई सेट A होगा उसमें कुछ कॉमन क्या होगा? A ही होगा. क्यों A कॉमन होगा? कॉमन बोल रहा है, यूनियन थोड़ा बोला है. जैसे मैंने लिखा ए है 1 2 3, ठीक है, और एक सेट ले लिया बी, और बी कैसा है 5 5, मतलब एम्प्टी सेट. तो बताओ कॉमन क्या हुआ इसमें? ए इंटरसेक्शन बी क्या हुआ, कॉमन क्या है? 5 5. ठीक है, तो हम इसको कैसे लिखें? ए इंटरसेक्शन 5 क्या होता है? 5 ही तो लिखेंगे. ठीक है ना. यस सर. अब यूनिवर्सल सेट और ए में कॉमन क्या है? एक मानो ये रेक्टेंगल दिखा दिया यूनिवर्सल सेट और ये सेट ए दिखा दिया. अब मुझे बताओ यूनिवर्सल सेट में और ए में कॉमन क्या है? ए इंटरसेक्शन यू क्या होगा? यू कॉमन होगा. कॉमन सोचो फिर से. सॉरी ए कॉमन होगा ना. ये कॉमन होगा ना. हाँ कि वो तो जैसे यू को मैंने हाँ. 1 2 3 4 नाम दे देता हूँ यू में, है ना. तो मैं इसमें दिखा दूँ 1 2 3 और 4 का दिखाना पड़ेगा बाहर. तो कॉमन क्या हुआ? 1 2 3 4 और 1 2 3 में कॉमन तो 1 2 3 होगा ना. तो फिर ए लिखेंगे. ए सॉरी यूनियन लिखा है मैंने गलती से, मुझे लिखना चाहिए था ए इंटरसेक्शन यू और वो क्या होगा? ए. ठीक है ना. यस सर. तो आपको ये थर्ड लॉ समझ में आ गया. थर्ड लॉ में दो लॉज हैं, एक तो लॉ ऑफ फाई और एक लॉ ऑफ यू. तो ए सेट का इंटरसेक्शन हमने फाई के साथ लिया, ए सेट का इंटरसेक्शन यू के साथ लिया, तो हमें मिल गया एक में तो ए मिला एक में फाई मिला. अब जब हम खुद के साथ ही इंटरसेक्शन ले लेते हैं सेट का ए इंटरसेक्शन ए, तो उसको बोलते हैं डेम्पोटेंट. जैसे पिछली बार यूनियन में भी तो यही बोला था कि ए का यूनियन ए के साथ लिया तो वापस ए आ गया, उसको बोलते हैं डेम्पोटेंट लॉ. और यहाँ पे क्या कर रहे हैं? ए का इंटरसेक्शन, वहाँ यूनियन था या इंटरसेक्शन ऑफ ए. ए इंटरसेक्शन ए में कॉमन क्या है? कॉमन तो ए ही होगा. ठीक है ना. पर सर हम ए के उसका इंटरसेक्शन कैसा होता है? इंटरसेक्शन तो दो चीजों का होता है ना. हाँ, जैसे मैं पूछूं कि भाई एक सेट ए है और ए में हमारे पास तीन एलिमेंट है 1 2 3, और दूसरा सेट भी ए है उसमें भी वही एलिमेंट है 1 2 3, तो जरा बताओ ए इंटरसेक्शन ए कॉमन क्या आएगा? वो तो 1 2 3 कॉमन है, यानी ए ही तो आएगा. तो ए इंटरसेक्शन ए तो ए ही हुआ ना, ऐसा है. यस सर. चलिए अब आगे बढ़ते हैं. फिफ्थ लॉ, इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ. अब इसको यहाँ समझ लेंगे. इंटरसेक्शन डिस्ट्रीब्यूट्स ओवर यूनियन, कहने का मतलब जैसे आपने कभी पढ़ा होगा 2 × 3 + 4, तो आप इसको ना ऐसे भी कर सकते हो 2 × 7 यानी 14. एक तरीका तो ये हुआ. और दूसरा तरीका क्या है कि आप है ना 2 को 3 से मल्टीप्लाई करो फिर 2 को 4 से मल्टीप्लाई करो 2 × 3 और + 2 × 4. तो हमने 2 को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया
किस में? थ्री और फोर में. तो यानी मल्टीप्लीकेशन को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया एडिशन में. क्या बोलेंगे इसको? मल्टीप्लीकेशन डिस्ट्रीब्यूट्स ओवर एडिशन, ऐसा बोल सकते हैं क्या? तो आंसर सर ये समझ नहीं रहा. आप मुझे बताओ. वो वाली जो स्क्रीन थी आपकी वो ब्लैंक हो गई थी, तो आधा ही दिखा मुझे और आधा ही सुना. चलो फिर से समझा देता हूँ कि आप मुझे बताओ. ये मैंने पहले लिखा है 2 × 3 + 4, तो आप बताओ 3 + 4 तो 7 होता है, ठीक है ना? तो 2 × 7 क्या हुआ? 14 आ गया आंसर. और एक एक और तरीका क्या है? 2 और ब्रैकेट में 3 + 4, तो हम 2 को 3 तो से मल्टीप्लाई. डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी भी हुई ना. हाँ, इसी को तो बोलते हैं मल्टीप्लीकेशन डिस्ट्रीब्यूट ओवर एडिशन. तो 2 × 3 और 2 × 4 और बीच में प्लस. तो 2 × 3 = 6 और 2 × 4 = 8 और 6 + 8 फिर से 14 आ गया. तो आंसर तो वही आएगा. तो इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, यानी मल्टीप्लीकेशन डिस्ट्रीब्यूट ओवर एडिशन. इसी तरह से हमारा दूसरा लॉ है कि इंटरसेक्शन डिस्ट्रीब्यूट ओवर यूनियन. देखो, ए इंटरसेक्शन बी यूनियन सी इज इक्वल टू, गेस करो क्या होना चाहिए? कहाँ लिखा है आपने? तो वो खोल रखा है ना. हाँ, स्क्रीन पे लिखा हुआ है ना, मैं लिखता जा रहा हूँ. तो जैसे हमने मल्टीप्लीकेशन डिस्ट्रीब्यूट ओवर एडिशन किया था, ऐसे इसको करके दिखाओ क्या लिखोगे इसमें. ए इंटरसेक्शन बी, और बीच में क्या आएगा? बीच में क्या आएगा? ब्रैकेट और फिर इंटरसेक्शन सी. ठहरो ठहरो, वहां पर क्या आया था? यहाँ पे जब राइट साइड में कर रहे थे, यहाँ बीच में प्लस आया था ना. हाँ. यहाँ बीच में क्या आएगा? यहाँ बीच में यूनियन आएगा. यूनियन है. और फिर क्या आएगा? अच्छा, और फिर क्या आएगा? ए इंटरसेक्शन सी. पहले ए का इंटरसेक्शन बी के साथ, फिर ए का इंटरसेक्शन सी के साथ, और बीच में यूनियन. कोई डाउट है इसमें? अच्छा सर, एक मिनट. सर तो इसमें एक में यूनियन हो रहा है और एक में इंटरसेक्शन हो रहा है और फिर दोनों एक तरीके से ऐड हो रहा है. हाँ, नहीं, दोनों में इंटरसेक्शन हो रहा है ना. मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया ना इसको, ए अच्छा इंटरसेक्शन हाँ, बी और ए बी इंटरसेक्शन ए इंटरसेक्शन सी और और बीच बीच में यूनियन. में. अच्छा ठीक है. जैसे हमारा मल्टीप्लीकेशन डिस्ट्रीब्यूट्स ओवर एडिशन था, वैसा ही हाँ सेम ऐसा ही है, ठीक है. हाँ ठीक है. ठीक है? तो तो ये भी इसको, वेन डायग्राम से दिखाना होता है क्या? हाँ, ये देखो दिखाया हुआ है इसने. तो मुझे बताओ इसमें, इस ये डायग्राम जो शेडेड है, ये किसका शेडेड पोर्शन किया? किस किस को शेड किया? बी और सी को शेड किया ना इसने यहाँ पे. तो क्या हम यस इसको सर. बी यूनियन सी बोल सकते हैं क्या इसको हम? नहीं मतलब बी यूनियन सी हाँ, बी यूनियन पर सी बोल दीजिए. इंटरसेक्शन भी हो रहा है तो हाँ, तो मतलब हमें इंटरसेक्शन भी हो रहा है. वो भाई इंटरसेक्शन तो शेड होगा ही, मतलब बी के भी लेने हैं एलिमेंट, सी के भी लेने हैं, और बी और सी में जो कॉमन है वो भी लेने हैं. तो ये हो गया बी यूनियन सी, ठीक है ना, ये वाला डायग्राम, हाँ ठीक है? अब आपको बताना है कि ए में और बी यूनियन सी में कॉमन क्या है. आपको मैं लेफ्ट हैंड साइड की बात बता रहा हूँ. ये लेफ्ट हैंड साइड, फिफ्थ पॉइंट का लेफ्ट हैंड साइड देख रहे हो? तो बी यूनियन सी तो ये वाला पोर्शन है. अब सेकेंड पार्ट खुल रहा है कि ए का इंटरसेक्शन करना है बी यूनियन सी. तो बी यूनियन सी का जो शेडेड पोर्शन है और ए में कॉमन क्या है? तो कॉमन फिर ये वाला है, सेकेंड नीचे वाला आ जाओ, हाँ. ठीक है ना? ये समझ में तो आया? इसमें तो ए यूनियन होगा, नहीं ए इंटरसेक्शन होगा बी यूनियन सी से. हाँ, तो देखो ये लिखा हुआ ना नीचे, ए इंटरसेक्शन बी यूनियन सी. देख, समझ में आ गया यहाँ तक? हाँ थोड़ा हुआ है अभी मतलब. ठीक है, तो ए इंटरसेक्शन बी यूनियन सी समझ में आ गया. अब मैं दूसरी तरफ राइट साइड से समझा रहा हूँ. अभी मैंने लेफ्ट हैंड साइड वाला जो अगर देखूंगा ना, तो ये लेफ्ट हैंड साइड वाला, तो ये दो डायग्राम है लेफ्ट हैंड साइड का, ठीक है? लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर और नीचे ये दो डायग्राम है, फर्स्ट और सेकेंड. अब मैं राइट हैंड साइड की बात कर रहा हूँ, तो मुझे थर्ड और फोर्थ डायग्राम देखना है, ठीक है? तो मुझे बताओ ए, ये तीन सर्कल दिख रहे हैं आपको, तो उसमें ए इंटरसेक्शन बी कौन सा शेडेड पोर्शन होगा? जो ए और बी में कॉमन होगा वही तो होगा. तो इसमें बी ए बी यूनियन है तो नहीं, यूनियन नहीं, इंटरसेक्शन. सॉरी इंटरसेक्शन है. हाँ तो ये कॉमन पोर्शन हो गया ए इंटरसेक्शन बी. तो मेरा ये वाला पोर्शन मैंने दिखा दिया फिफ्थ पार्ट में, जो राइट साइड में फर्स्ट पार्ट है ना ए इंटरसेक्शन, वो दिखा दिया. अब फिर से तीनों सर्कल बना रहे हैं अपन, और फिर मैं पूछ रहा हूँ कि बताओ कि ए इंटरसेक्शन सी
वो कौन सा शेडेड पोर्शन है, तो वो ये होगा। अच्छा तो इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लग गई जब हम लेफ्ट हाँ साइड को मतलब है को राइट साइड है वो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है। हाँ अब वो राइट साइड का डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है ना, उसके डायग्राम दिखा रहे हैं हम। तो अब बताओ थर्ड और फोर्थ का यूनियन ले लें, जो थर्ड में शेडेड है वो भी और जो फोर्थ में शेडेड है वो भी, दोनों को एक साथ शेड करें, तो क्या ये वाला डायग्राम आएगा क्या, इन दोनों को शेड कर, थर्ड और फोर्थ का यूनियन ये आएगा क्या? ए इंटरसेक्शन बी यूनियन ए इंटरसेक्शन हाँ है ना, तो इसका मतलब ये दोनों डायग्राम तो सेम है, आपका सेकेंड डायग्राम और फिफ्थ डायग्राम सेम हुआ कि नहीं हुआ? यस सर तो इसका मतलब हमने प्रूव कर दिया ना वेन डायग्राम से कि ए इंटरसेक्शन बी यूनियन सी क्या होता है, ए इंटरसेक्शन बी यूनियन ए इंटरसेक्शन सी। यस सर फिफ्थ फिफ्थ लॉ प्रूव कर दिया हमने, डिस्ट्रीब्यूटेड लॉ वेन डायग्राम से, ठीक है ना। यस सर डिफरेंस ऑफ सेट्स करना है, छोटा सा पोर्शन है, उसके बाद आपकी एक्सरसाइज आ जाएगी। कंटिन्यू करें क्या? यस सर चलिए तो अब मैं इसको ना लिख के दिखा रहा हूँ। मानो मेरे पास सेट ए है 1 2 3 4 5 6, ठीक है, और सेट बी में क्या है, सेट बी में है 2 4 6 8, ठीक है। अब मुझे बताना है कि ए माइनस बी क्या होगा। तो मैंने ना पहले सर्कल दिखाना है, एक रेक्टेंगल दिखाना है। रेक्टेंगल में मैंने ऐसे दिखा दिया, ये ए है और इसमें कॉमन कुछ होगा, ये बी है, तो कॉमन क्या है ये बताओ पहले। सिक्स कॉमन, टू फोर सिक्स 2 4 6 कॉमन है, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ 2 4 और 6 यहाँ लिख दिया, ठीक है। तो ए में बाकी कौन से एलिमेंट लिखूँ 2 4 6 को छोड़ के, क्या बचा? 1 5 1 3 5। अच्छा अब बी में कौन से एलिमेंट लिखने हैं बाकी? 8 8। तो अब मुझे बताओ कि ए में से बी वाले एलिमेंट को हटा दें, यानी आपको 1 2 3 4 5 6 में से आपके ये वाले एलिमेंट हटा दो, 2 4 6 8 अगर आते हो तो हटा दो। तो देखो 2 हटा देते हैं, तो 2 हटा दिया कॉमन था, 4 हटा दिया कॉमन था, 6 हटा दिया कॉमन था, तो बचा क्या? बचा हमारे पास 1 3 5, 1 और 8 1 3 5 बचा। इस 8 5 8 को, हाँ हाँ 8 को नहीं काउंट करेंगे, 8 को नहीं, ठीक है। तो हमारा अब मैं शेड करके दिखा रहा हूँ आपको कि शेडेड कौन सा कर रहे हैं हम क्वेश्चन ए माइनस बी में। यार हम 8 को क्यों नहीं काउंट करेंगे बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ आपको क्या करना है। ए में से वो वाले सारे एलिमेंट हटाने हैं जो बी वाले हैं। तो ए में कौन से एलिमेंट हैं जो बी वाले हैं? ए में तो 2 4 6 ही अच्छा तो हैं, तो 2 4 6 हटाना है इसमें हाँ से। तो ये जो हमने और 8 शेड, तो ऑलरेडी 8 तो है ही नहीं इसके अंदर, है ना। तो ये वाला जो हाँ क्वेश्चन जो शेड किया है ना, इसको बोलेंगे ए माइनस बी। ए में से बी वाले एलिमेंट हटा दिए, कोई डाउट? नो सर वो तो वैसे भी ऑलरेडी दिख ही रहा है कि हाँ दिख रहा है ना। 1 3 5 ही है अगर ये समझ में आ गया तो आपको मुझे बी माइनस ए बताना होगा। बी माइनस ए में शेड क्या करूं मैं? 8 होगा इसका तो वेरी गुड। तो इस वाले क्वेश्चन का नाम है बी माइनस ए, तो इसको हमने लिख दिया 8, सिर्फ 8 आएगा इसके अंदर, कोई डाउट तो नहीं? नो सर अच्छा तो ये ए माइनस बी है, ये बी माइनस ए, और ये बीच वाला पोर्शन क्या कहलाता है? बीच वाला पोर्शन क्या कहलाता है? ए इंटरसेक्शन बी कहलाता है कॉमन ना, इंटरसेक्शन कहलाता है ना, हाँ इंटरसेक्शन ठीक है ना। तो अब हम एक और बात लिख सकते हैं यहाँ पर कि भाई यूनियन जो होता है ना, ए यूनियन बी, ए यूनियन बी, ठीक है, ये क्या होता है? ए यूनियन बी ये तीन चीजों का मिक्सचर है। कौन कौन सी तीन चीजें? एक तो ए माइनस बी यूनियन ए इंटरसेक्शन बी यूनियन बी माइनस ए, क्या कहते हैं? कंक्लूजन निकालें कि ए माइनस बी इज नेवर इक्वल टू बी माइनस ए, ठीक है ना। ए माइनस बी एंड बी माइनस ए आर नॉट इक्वल, सो दिस वी हैव कंक्लूडेड हियर। तो डिफरेंस ऑफ सेट की डेफिनेशन पढ़ के बताओ क्या है।
The difference of sets A and B in this order is the set of elements which belong to A but not to B. Symbolically, we write A minus B and read as A minus B. ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको? Yes, sir. और देखो यहाँ पे जो डायग्राम दिया है आपको, फर्स्ट डायग्राम 1.8 में, उसमें किसको पोर्शन को शेड किया है, उसका नाम क्या है? A minus B. हाँ, A minus B. और इधर वाला पोर्शन क्या है, जो व्हाइट वाला पोर्शन A 1.9, वो B माइनस है, और बीच वाला पोर्शन क्या है? A intersection B. हाँ, अब सिंबॉलिकली कैसे लिखते हैं अपन इसको, है ना? मतलब मैं, अपन जो अगर वेन डायग्राम सॉरी रोस्टर फॉर्म में लिखेंगे तो ये पढ़ के बताओ क्या पढ़ेंगे इसको, जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ यहाँ पे? A minus B is equals to set of all x such that x belongs to A and x belongs to B. नहीं, सही नहीं पढ़ा आपने. X belongs to A and X does not belongs to B. हाँ, X A को तो एलिमेंट होना चाहिए पर B का नहीं होना चाहिए, ठीक है ना? सर ये रोस्टर फॉर्म है तो इसमें नहीं, रोस्टर नहीं बोलते, सेट बिल्डर फॉर्म बोलते हैं, सॉरी. हाँ सर, आपने अभी रोस्टर बोला तो मैं भी कंफ्यूज हो गई. मेरी गलती से बोल दी, हाँ गलती से बोल दिया. तो समझ में आ गया? कुछ पूछ रहे थे आप? Yes. नहीं सर, मैं यही पूछ रही थी, वो रोस्टर और सेट बिल्डर वाला. हाँ, अब आगे पढ़ते हैं. द डिफरेंस ऑफ टू सेट्स ए एंड बी कैन बी रिप्रेजेंटेड बाय वेन डायग्राम एज शोन इन फिगर 1.8. द शेडेड पोर्शन रिप्रेजेंट्स द डिफरेंस ऑफ द टू सेट ए एंड बी. रिमार्क पढ़ लेते हैं, पढ़ो जरा. द सेट ए माइनस बी, ए इंटरसेक्शन बी एंड बी माइनस ए आर म्यूचुअली डिसजॉइंट सेट्स, दैट इज द इंटरसेक्शन ऑफ एनी ऑफ दीस टू सेट्स इज द नल सेट एज शोन इन फिगर 1.9. बताओ कुछ कॉमन होता है क्या इन दोनों तीनों सेट्स में? A माइनस बी वाला पोर्शन है ना, तीनों में से कुछ भी कॉमन नहीं हो. A माइनस बी और इंटरसेक्शन, A इंटरसेक्शन बी लोगे तो नल सेट आएगा, A इंटरसेक्शन बी, B माइनस ए कॉमन कुछ भी नहीं आएगा. ऐसे A माइनस बी, B माइनस ए में भी कॉमन कुछ नहीं आएगा, नल सेट आएगा. अब आप बड़े आराम से ये एक्सरसाइज 1.4 कर सकते हो, ये आपका होमवर्क है और बहुत ईजी है, 15 मिनट में हो जाएगी एक्सरसाइज आपने, ठीक है? तो मैं आपको भेज दूंगी करने के बाद. हाँ, आप भेज देना मुझे, है ना?